अरे बाबू कितनी देर से बोल रही हूँ, चाय लिया चाय लिया, ले आएगी मुँह को चाय। माँ जी अभी लाई मैं। ये लीजिए माँ जी चाय। तो इतनी देर से काम नहीं आ रहा, इतनी देर से आवाज देने लग रही है। हमारे टाइम पे हमारी एक सांस कह रही है, आके पैरों में पड़ जाग रही, तो काम ना हो, दिन भर पड़ी रहे। तुझे सुनाई देता है कि नहीं? मेरे को खाना दे दे। क्या बोल रही थी बुढ़िया?